ચેનલના પ્રાયોજક છે ગુજરાત વોટ કિસ્મત ફિલ્મ ના કલાકારો બન્યા અમદાવાદના મહેમાન વોટ કિસ્મત ના કલાકારો અમદાવાદના મહેમાન બન્યા હતા અહીં તેમણે પોતાની ફિલ્મ અંગેની વધુ માહિતી પ્રેક્ષકોને આપી હતી આજી ફિલ્મ ના રાય પ્રોડક્શનના બેનર હેઠળ બનેલી આ ફિલ્મના ડિરેક્ટર મોહન આઝાદ વૈષ્ણવી ઈ પટવર્ધન અને માનસી સહેગલ સાથે ફિલ્મમાં યુદ્ધવીર દૈયા અને ટીકુ તલસાણિયા ભરત દામોલકર રોનિત અગ્રવાલ નજરે પડશે મોહન આઝાદ નિર્દેશિત કોમેડી ફિલ્મ વોટ કિસ્મત બાવીસ માર્ચના રોજ દરેક ફિલ્મ ઘર રજૂ થના છે બાઇસ માર્ચ કોઈસ માર્ચ કોઈ ફિલ્મ પર્દે પર આ રહી કહેંગે કહેગે जाके जरूर फिल्म देखिए क्यों उस दो घंटे में आप अपने सारे घम सारी तकलीफ़ें भूल जाएंगे और बहुत एंजॉय करके बाहर निकलेंगे क्योंकि इसमें जो कैरेक्टर्स है जो कहानी है वो तो खैर अच्छी होगी हम तो अच्छा बोलेंगे क्योंकि मैं मैंने लिखी है तो हम तो अच्छा ही बोलेंगे लेकिन जो उसके कैरेक्टर्स हैं वो इतने कमाल के प्यारे प्यारे कैरेक्टर्स क्यारे हैं तो ये जो कलाकार मेरे आसपास बैठे हुए हैं यही बताएंगे अपने अपने कैरेक्टर्स के बारे में और देखिए हीरो अभी मुझे कह रहे हैं सब कि मैं हीरो हूँ लेकिन दोस्तों सच्चाई है कि असली हीरो फिल्म की कहानी होती है कहानी में दम नहीं है कोई हीरो नहीं नजर आएगा आपको सो कहानी इतनी कमाल की है और बहुत ही ईमानदारी से मेहनत से बनाई हुई ये फिल्म है आप सभी से गुजारिश है आप देखिएगा और इन्होंने कहा कि डेमो देखिए देखिए अभी मैंने जो दिया था इस तरीके का ही मैं वो दोबारा बोल देता हूँ कि जैसे प्रिंस गर्दन पकड़ के बाद था था तो तो चीख आती है और उसके बाद वो तमीना गिर जाती है लिटरली मैं उस वक्त रुका था मैं क्योंकि रो पड़ा था सो so अक्सर होता है माइक के सामने हम पूरा अभिनय कर रहे होते हैं सो so अभिनेता है हम चाहे वो माइक हो चाहे वो रेडियो हो चाहे वो स्टेज हो जहां भी हो तो हमें अपना पूरा शिदत के साथ अपने इमोशंस को समझ के अपने कैरेक्टर को समझ के हमें एक्टिंग करनी होती है अब जहां तक रही मेरे कैरेक्टर चंदू की बात तो चंदू बहुत ही प्यारा मासूम किरदार है अभी आपने ट्रेलर में छोटी सी उसकी झलक देखी बोलती है, है मैंने पाला इसे इसे ऐ चुप कमीनी तूने पाला पाला मैंने और चंदू बेचारा उसे मुझे देखकर तो मैं कोई कुत्ता हूं जो आप लोगों ने मुझे पाला है आ? तो इस तरीके से वो है और कहा जाता है कि देखिए ऊंट पे बैठे आदमी को कुत्ता काट लेता अगर किस्मत खराब हुआ तो तो इसमें यह है और लेकिन जब किस्मत पलटती है तो आप उसको आप छूए पत्थर को वो भी सोना हो जाता है तो यही सब आपको देखने को मिलेगा ये एक आम नागरिक की आम इंसान की हम सब की कहानी है चांदनी बार ना लेखक नी, नी दिग्दर्शक तरीके ने आप पहली फिल्म छे आप फिल्म के सरासरा सरा द्वारा डिस्ट्रीब्यूट कर आ फिल्म अंशय राय लीशा राय अखिल राय और मधु द्वारा निर्मित है आ फिल्म में स्टार कास्ट માં યુધવીર દૈયા વૈષ્ણવી માનસી ટીકુતલ સાણિયા જેવા કલાકારો છે ફિલ્મ નો મ્યુઝિક ગોલ્ડીએ અને સંગીત જી મ્યુઝિકર એ આપ્યું છે આ આપને કદાચ દેખાવા કો મુજે તો એક બે સાઉથ સુમ્સ મે દેખા હોગા યહાં પે ટીવી એડ્સ મે દેખા હોગા મેઈનલી બહોત سارے એડ્સ મે નિકી હોયા હૈ આ અપ મેરે કેરેક્ટર કે બારે મેં એક બત કરું તો ઉસકા નામ આરતી હૈ યે એકદમ સ્ટ્રેટ ફોરવર્ડ લડકી હૈ એકદમ મૂફટ હૈ आ, पर दिल की बहुत अच्छी है ऐसा नहीं है कि ये बस ऐसे ही चिल्ला है अभी चंदू पे तो चिल्ला ही रही है वो है। ट्रेलर में भी आपने देखा होगा कि काफ़ी मुँहफट है लेकिन उसके पीछे भी काफ़ी वजह है आ, जैसे चंदू कब से कोशिश कर रहा है कि एक बिजनेस बस उसका ठीक चल जाए और हमारी फैमिली को बस थोड़ा पैसा मिल जाए हमारे सपने पूरे हो जाए वो हो नहीं रहे तो आरती थोड़ा सा भी फ्रस्ट्रेट हो चुकी है तो उसके बाद वाला उसके कैरेक्टर में जो फ्रस्ट्रेशन है जो इरिटेट हो जाती है चंदू से जो मजे लेती है इसके वो सारा इस फिल्म में दिखाया गया है और काफी फन कैरेक्टर है आपको बहुत मजा आएगा देखते हुए थोड़ी सी गालियाँ भी देती है पर थोड़ा संभाल लेना खैर मैं मेरे कैरेक्टर के बारे में बताऊंगा मेरे कैरेक्टर का नाम है संतोष सिंह संतोष सिंह ए के सिंह मतलब वो ठोक देता है ठोकने का ये है कि आ, उसे एनकाउंटर करने का बहुत शौक होता है और, और अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है जैसे कि आप लोगों की भी वाइफ्स होंगी घर में तो ऑब्वियसली आप जब काम पे जाते हो तो बोलते हैं कि ये ले आना वो ले आना तो जैसे हर सब लोगों की बीवी होती है वैसे संतोख सिंह की भी बीवी है बड़ा हॉटी क्यूटी और मोटी टाइप का नेचर है संतोख सिंह का और आ, एस से बहुत प्यार करता है वो और अंदर ही अंदर एस को अपोज भी करता है उस तरीके का आ, फन टाइप का नेचर जो होता है वो हमारा संतोष सिंह है और क्या वो चंदू को ठोकेगा या किसी और को ठोकेगा ये जानने के लिए आपको 22 मार्च जाना ही होगा क्योंकि ये एंटरटेनमेंट से भरपूर फिल्म है और आजकल घर बैठे बैठे बोर हो जाते हैं यार सब लोग तो थिएटर में जाके एंजॉय करना बहुत जरूरी है फिल्म भूमिका बजावनार अभिनेत्री वैष्णवी पटवर्धन કહે છે કે ફિલ્મમાં મારું કેરેક્ટર સોપી નથી પરંતુ ખૂબ જ સશક્ત કેરેક્ટર છે મેં આમ આમ નોન ગ્લેમરસ કેરેક્ટર નિભાવ્યું છે અમદાવાદના મહેમાન બનેલા સ્ટાર કાસ્ટે પ્રેક્ષકો સાથે ફિલ્મની મન ભરીને વાત કરી હતી અને આ ફિલ્મ દર્શકોને જકડી રાખશે છતાં એકદમ હળવું ફૂલકું મનોરંજન પીરસનારી આ ફિલ્મ છે દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપની હારતા રહો વેસ્ટલાઇવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર